क्या इतनी खतरनाक खांसी आज तक किसी को हुई है? अरे वहाँ कहाँ चलेंगे भाई, नीचे उतरो नीचे उतरो। यार पप्पा तू कहाँ करा था, कम से कम दवाइयाँ तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ कहाँ यार मेरे भी कहाँ साइड। अरे तू यहाँ आओ, यहाँ आओ। तो यहाँ नहीं से कोई पाइका। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार। कौन सा खांसी है भाई, इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे क्या बताई बप्पा यार। आओ। क्या बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। ये सब बताई। बैठो बैठो, खांसी हो ना एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे बाबा उतरो यार।